हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हमें मारवाड़ गोट फार्म और मारवाड़ गोट फार्म के ओनर से मिलते हैं और उनकी पूरी जानकारी लेते हैं। तो आज अपने व्यूअर्स को वो क्या बताएंगे और क्या नई जानकारी देंगे। तो सबसे पहले बता दें, जो भी हमारे चैनल पर नए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और वीडियो के एंड तक जरूर बने रहे ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। तो नमस्कार भाई। नमस्ते जी, नमस्ते। तो सबसे पहले अपना नाम और एड्रेस बता दीजिए। मेरा नाम है राहुल और अपने जो फार्म का एड्रेस है राजस्थान अजमेर बस स्टॉप से 6 से 7 किलोमीटर दूरी सिक्कर रोड पे मारवाड़ गोट फार्म। अच्छा, तो राहुल भाई, जैसे आप अपने व्यूअर्स को आज क्या नई जानकारी देने वाले हो और क्या आपके पास नया लोट है उनके बारे में बताने वाले हो? आज अपने पास 30 बकरियों का लोट अवेलेबल है। सिरोही नस्ल, अजमेरी और गुजरी। अच्छा, 30 वैरायटी की बकरी अपने पास अवेलेबल और ये स्टॉक का माल है अपने पास। अच्छा, 30 बकरियों का लोट अवेलेबल है। तो ये क्या है, प्रेग्नेंट है या फिर विदाउट प्रेग्नेंट? सारी की सारी प्रेग्नेंट फीमेल है। अच्छा, प्रेग्नेंट फीमेल है। 3 महीने की लोडेड फीमेल है। अच्छा, 2.5 से 3 महीने की लोडेड फीमेल है। सेकंड टाइम है, दो बच्चे देने वाली है। जैसे ये फीमेल, इस फीमेल की मैं बात करूँ तो 3.5 महीने की आजू बाजू ये प्रेग्नेंट है और 3 बच्चे देने की कैपेसिटी है इसकी। जो 3 बच्चे की देने की कैपेसिटी है। बिल्कुल, ये तो हाँ, वो स्ट्रक्चर के हिसाब से दिख रहा है यार। बिल्कुल। क्या ग्रोथ की है अभी बकरी ने इसी टाइम 3 महीने के अंदर अंदर इसने इतनी ग्रोथ कर ली। तो कुल मिला के आपको इस अंदाजा पता लग रहा है कि ये 3 बच्चे देने की कैपेसिटी बना चुकी है। हाँ बिल्कुल, ये भी अच्छी जानकारी दी है भाई ने कि इन भाई के पास जो बकरी है इनमें ऐसी बकरी भी अपने इनके पास अवेलेबल है कि जो 3 बच्चे देने की कैपेसिटी है इस बकरी की। इस बकरी की 3 बच्चे देने की कैपेसिटी है और जो सारी बकरी आपको दिख रही है ये 2-2 बच्चे देगी। अच्छा, 2-2 एक बकरी की 3 बच्चे देने की कैपेसिटी है। अच्छा, ये 3 बच्चे देगी। अच्छा राहुल भाई, क्योंकि तो इसका बॉडी स्ट्रक्चर खुद बता रहा है कि ये 3 बच्चों से कम बच्चे हाँ, वो नहीं आपको देगी। रात दिन इन्हीं में रहते हो तो आपको ये तो अंदाजा लगता है कि बकरी क्या है, किस टाइप क्या देने, कितना कब बच्चा देगी, कितने बच्चे देगी, वो आपको पता रहता है। तो क्योंकि आप इन्हीं तो राहुल भाई, जैसे ये 30 बकरियों का लोट अवेलेबल है और सेकंड टाइम प्रेग्नेंट फीमेल है और ये सिरोही, अजमेरी और गुजरी नस्ल की आपके पास अवेलेबल बकरी है। तो कुछ जानकारी जैसे सिरोही की आपने दी थी हमें कि ये जो बकरी है वो तीन बच्चे देने वाली है। तो इसके साथ साथ और भी कोई जानकारी हो तो वो भी हमें बता दीजिए। बिल्कुल, ये भी सिरोही नस्ल में इसकी हाइट लेंथ आप देख सकते हो बकरी की। बिल्कुल, हाइट एक मतलब नंबर जो भी टॉप। अपने पास बकरियां दिखेगी अच्छी खासी ओरिजिनल ब्रीड लाइन की बकरी अपने पास अवेलेबल है। 30 बकरियों का लोट ओरिजिनल ब्रीड लाइन की बकरियां है अपने पास। अगर कोई न्यू गोट फार्मिंग स्टार्ट कर रहा है तो इन बकरियों से स्टार्टअप करे, बहुत अच्छा खासा बेनिफिट निकलेगा। अच्छा, तो जैसे राहुल भाई मैं पूछूं आपकी इनकी बकरियों की प्राइस, तो इन बकरियों की प्राइस क्या रखी है आपने कि कोई भी कस्टमर न आए तो वो पूछे कि क्या प्राइस से इनको सेल आउट करोगे। तो एक बार ये भी शो कर दीजिए कि इनकी प्राइस क्या है। ये अपन लोट सेल करेंगे 230 रुपए किलो के हिसाब से। अच्छा, आपको इनको सेल आउट करोगे 230 रुपये किलो के हिसाब से। और जैसे कोई कस्टमर, बहुत सारे कस्टमर आज ये बोलते हैं कि यार जैसे खड़ी बकरी लेना चाहे, मतलब पट्टी 16,000 रुपए की पट्टी से कोई भी कस्टमर लेके जा सकता है। अच्छा, 16,000 रुपये की पट्टी के हिसाब से 16,000 की पट्टी लेके जा सकता है। अच्छा, जैसे आपके पास 30 बकरियों का लोट अवेलेबल है, किसी कस्टमर को 100 बकरी चाहिए या 50 बकरी चाहिए या 150 बकरी चाहिए, तो इनकी कैसे क्या करोगे आप? जैसे किसी कस्टमर को अगर अधिक क्वांटिटी में माल चाहिए हम्म। तो वो भी अपने पास मिल जाएगा, क्योंकि अपने पास